बहुत तेज बारिश हो रही थी और पानी इतनी तेजी से बढ़ा कि पूरा इलाका बाढ़ की चपेट में आ गया। इसी समय 3 लोग चोरी करने की योजना बना रहे थे। 2 लोग एटीएम के बाहर चोरी की तैयारी में लगे हुए थे, जबकि तीसरा व्यक्ति पास की दुकान में घुस गया और मुफ्त में सामान उठा रहा था। कुछ देर बाद वो दोनों बाहर उसकी राह देख रहे थे कि अचानक उन्हें दूर सामने पानी में कुछ अजीब सा दिखा। दोनों हैरान होकर देखने लगे और जब वो पास पहुंचे तो देखा कि एक लड़की नाव में बैठी हुई है और उस पर एक मगरमच्छ ने हमला कर दिया। जैसे ही मगरमच्छ लड़की को पानी में खींचने लगा, चोरों में से एक लड़का चिल्लाकर भागने लगा। उसने उस दूसरे चोर से कहा, तुम यहाँ से भाग जाओ, बहुत सारे मगरमच्छ हैं। लेकिन डर के मारे वो और नजदीक आने लगा और तभी अचानक वही मगरमच्छ उस पर भी झपट्टा मारकर उसे पानी में खींच ले गया।